तो चलिए आज मैं आपको बताने वाला हूँ वो सॉफ्टवेयर जिसका इस्तेमाल इंडिया के सारे बड़े यूट्यूबर करते हैं अपनी बैकग्राउंड नॉइज को रिमूव करने के लिए। उसे आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, ये देखिए मेरे साथ इस वीडियो में। मान लीजिए आपने एक वीडियो बनाई है, आपने उसे बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत की है, उसको सही तरह से डायरेक्ट किया है, प्रोड्यूस किया है, और अगर आपकी वीडियो की ऑडियो ट्रैक में बैकग्राउंड नॉइस आ रही है, हिसिंग आ रही है या सनसनाहट आ रही है, तो आपकी जो वीडियो पे जो आपने मेहनत की है वो सारी की सारी ख़राब हो चुकी है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी किसी भी वीडियो के ऑडियो ट्रैक से बैकग्राउंड नॉइस रिड्यूस कैसे कर सकते हैं या रिमूव कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए अब मैं आपको वो ऑडियो सुना देता हूँ जो मेरी ओरिजिनल ऑडियो थी और उसके बाद जो मैंने ऑडेसिटी से ऐड किया। तो सबसे पहले इस ऑडियो पर क्लिक करेंगे और आपको एक सही डायरेक्शन दे सकूं जिससे आप अपने चैनल को ग्रो कर सके, अपनी वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यू ला सकें या सब्सक्राइब ला सकें। तैयार हो जाएंगे बेटे। तो इसके बाद मैं आपको दूसरी ऑडियो सुनाता हूं जो मैंने अभी अभी ऐड की है ऑडेसिटी से, और इसमें आप देखेंगे कोई नॉइस नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है, इसमें एकदम क्लियर ऑडियो हो चुकी है। तो चलिए प्ले कर लेते हैं और आपको एक सही डायरेक्शन दे सकूं जिससे आप अपने चैनल को ग्रो कर सके, अपनी वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यू ला सके या सब्सक्राइब ला सके। तो इसके लिए सबसे पहले आप गूगल का होम पेज ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको टाइप करना है ऑडेसिटी। तो मैं यहाँ पर ऑडेसिटी टाइप करता हूँ और मुझे करना है एंटर, और जैसे ही मैं एंटर करूंगा यहाँ पर कुछ इस तरीके का एक विंडो खुल जाएगी, और इस विंडो में यहाँ पर जैसे आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आपको मिल जाता है डाउनलोड ऑडेसिटी। इस पर आपको एक बार क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ एक और विंडो खुल जाएगी और यहाँ पर आपको मिल जाता है लिखा हुआ ऑडेसिटी फॉर विंडो। इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे एक और विंडो ओपन होगी। यहाँ पर आपको मिलते हैं दो ऑप्शन। पहला ऑप्शन है ऑडेसिटी 2.2.2 इंस्टॉलर और दूसरा है ऑडेसिटी 2.2.2 जिप फाइल। तो हमें दूसरे वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करना है। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक और पेज ओपन होगा और आपकी फाइल जो है वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। तो ये पेज ओपन हो चुका है यहाँ पर, और आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोडिंग होना शुरू हो गई है जिप फाइल की। यहाँ पर काउंटिंग चल रही है 20 मिनट की, आप देख सकते हैं। तो मैं इस पेज को यहीं पर बंद करना चाहूंगा क्योंकि मेरे पास ये ऑलरेडी इंस्टॉल है। और मैं आपको बता दूं कि इस सॉफ्टवेयर का लिंक भी मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर इस साइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको सिंपली क्लोज कर देता हूँ और कैंसिल कर देता हूँ डाउनलोड को, और यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ अपना ऑडेसिटी। तो यहाँ पर है ऑडेसिटी, इस पर डबल क्लिक करूंगा तो इसका इंटरफेस आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर एक ऑडियो फाइल इंपोर्ट करानी है। तो हम यहाँ पर एक ऑडियो फाइल इंपोर्ट करा लेते हैं। तो ये है ऑडियो फाइल, तो इसे हम यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर इंपोर्ट करा लेते हैं। आप देख सकते हैं ऑडियो फाइल यहाँ पर आ चुकी है। तो मैं आपको इसको एक बार सिंपली प्ले करके दिखा देता हूँ कि इसकी क्वालिटी जो है वो कैसी है, और आपको एक सही डायरेक्शन दे सकूं जिससे आप अपने चैनल को ग्रो कर सके, अपनी वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यू ला सके या सब्सक्राइब ला सके। तैयार हो जाएंगे बेटे। तो यहाँ पर मैंने अपनी बेटी को बोला था बीच में बोलने के लिए जानबूझकर, जिससे कि आपको मैं बता सकूं कि अगर कोई बीच में आके कोई आपको डिस्टर्ब कर देता है या किसी की ऑडियो इसमें आ जाती है तो आप उसे कैसे रिमूव कर सकते हैं। और एक और यहाँ पर मैं सजेशन आपको देना चाहूंगा, कभी भी ऑडियो रिकॉर्ड करने से पहले 2 या 3 सेकंड आप चुप रहें, जिससे कि इस सॉफ्टवेयर को पता चल सके कि यहाँ पर ऑडियो है और यहाँ पर नॉइस है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर ये जूम का निशान है, इस पर एक बार क्लिक करूंगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एरिया है ये सारा नॉइस का है। यहाँ पर मैंने कुछ नहीं बोला है, और यहाँ पर जो एरिया है यहाँ मैंने बोला हुआ है। तो हमें ये वाला जो एरिया है इसको सिंपली सेलेक्ट करना है। तो हम चलिए सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर जाएंगे आई के निशान पर, इस पर आपको क्लिक करना है। ये सिलेक्शन टूल है और इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। पहले जूम करने के बाद ये एरिया जो है यहाँ पर खाली है जहाँ पर हमने कुछ नहीं बोला। तो यहाँ पर ये पंखे वगैरह की नॉइस थी यहाँ पर, वो मैं अभी डिलीट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर आई के निशान पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ तक इतना एरिया। इसमें क्या होगा कि जहां जहां ये एरिया पूरी प्रोफाइल में यहाँ पर मौजूद होगा इस तरीके का, ये ऑटोमेटिक उसी जगह से, जैसे यहाँ है तो वहीं से ये सारी की सारी नॉइस को डिलीट कर देगा ऑटोमेटिक। तो हमने ये एरिया सेलेक्ट कर लिया है पूरा का पूरा। फिर से मैं एक बार सेलेक्ट कर देता हूँ, यहाँ से कुछ एरिया रह गया है तो ये मैंने कर दिया पूरा का पूरा सेलेक्ट। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर लिखा हुआ है इफेक्ट, हमें इफेक्ट पर जाना है और यहाँ से हमें ढूंढना है नॉइस रिडक्शन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है नॉइस रिडक्शन, इस पर हम एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो इसकी सेटिंग है वो मैं बता दूं, यहाँ पर आपको रखनी है 24
7.00 और यहाँ पर रखनी है 0। तो इसकी सेटिंग से अगर आपको ज़्यादा जानकारी नहीं है तो इसको छेड़छाड़ ना करें। अगर इसकी कम ज़्यादा है तो इस सेटिंग को यहाँ पर कर सकते हैं आप, जो मैंने अपनी वीडियो में दिखाई है। तो जैसे ही ये पेज ओपन होता है, फिर से मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। आपको जाना है इफेक्ट में, इफेक्ट में जाने के बाद नॉइस रिडक्शन में जाना है और यहाँ से आपको कर देना है सेटिंग करने के बाद गेट नॉइस प्रोफाइल। इस पर आपको जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये पॉपअप जो था वो गायब हो जाएगा। इसके बाद आपको करना है कंट्रोल ए जैसे ही आप करेंगे तो ये पूरी की पूरी फाइल सेलेक्ट हो जाएगी। और इसके बाद फिर से आपको इफेक्ट में जाना है और इफेक्ट में जाने के बाद आपको नॉइस रिडक्शन में जाना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर से वही वाला पॉपअप यहाँ पर खुल जाएगा और यहाँ पर आपको कर देना है ओके। तो हमने ओके कर दिया है। आप देख सकते हैं जिस एरिया में नॉइस थी वो एकदम स्टेट हो चुका है, यहाँ पर कोई भी नॉइस नहीं है, अब एकदम क्लियर हो चुका है। और पूरे ऑडियो में जहां जहां नॉइस थी वहां से गायब हो चुकी है, जहां जहां ये प्रोफाइल को खुद ही ढूंढ लेता है। तो मैं इसको फिर से आपको एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ, देख लीजिए। और आपको एक सही डायरेक्शन दे सकूं जिससे आप अपने चैनल को ग्रो कर सके, अपनी वीडियो पे ज्यादा से ज्यादा व्यू ला सके या सब्सक्राइब ला सके। तैयार हो जाएंगे बेटे। तो आपने देखा, अब यहाँ पर हमारी क्या है, यहाँ पर जो मेरी बेटी बीच में बोली है मुझे वो ऑडियो यहाँ से गायब करनी है, तो उसका तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। तो हमें सबसे पहले यहाँ पर एक बार क्लिक करना होगा और इसे प्ले करके हमें देखना पड़ेगा कि यहाँ पर क्या है। तैयार हो तो ये वो ऑडियो है इतनी वाली जहां पर मेरी बेटी ने बोला है। तो मुझे ये ऑडियो यहाँ से हटानी है, तो मैं क्या करूंगा, सिंपली इतनी ऑडियो को यहाँ पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एडिट में जाएंगे। एडिट में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिमूव स्पेशल। इस पे जाके आपको क्लिक करना है और यहाँ पर लिखा हुआ है साइलेंस ऑडियो। आप देख सकते हैं साइलेंस ऑडियो पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इतनी ऑडियो जो थी वो एकदम साइलेंस हो जाएगी। अब यहाँ पर ये ऑडियो नहीं है, केवल यहाँ पर मेरी ऑडियो बचेगी जो लास्ट में आप सुन सकते हैं। तो मैं वो भी आपको सुना देता हूँ। तो यहाँ पर सिंपली मेरी ऑडियो रह गई है, तो मुझे मेरी ऑडियो की भी जरूरत नहीं है, तो मैं यहाँ से इस ऑडियो को भी डिलीट कर देता हूँ। तो आप देखेंगे एडिट में गए, एडिट में जाने के बाद यहाँ पर रिमूव स्पेशली यहाँ पर जाना है और यहाँ पर कर देना है साइलेंस ऑडियो। तो ये भी ऑडियो साइलेंस हो चुकी है। अब हमारी ऑडियो है वो बिल्कुल क्लियर है, इसमें अब कोई भी नॉइस नहीं है और कोई भी तरह की अलग से कोई साउंड इसमें बचा नहीं है। तो मैं आपको एक बार प्ले करके इसको शुरू से दिखा देता हूँ। स्टॉप कर देंगे इसे और शुरू में चले जाएंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसको कर देंगे प्ले। और आपको एक सही डायरेक्शन दे सकूं जिससे आप अपने चैनल को ग्रो कर सके, अपनी वीडियो पे ज्यादा से ज्यादा व्यू ला सके या सब्सक्राइब ला सके। तो आपने देखा ये ऑडियो एकदम क्लियर हो चुकी है यहाँ पर हमारी। तो मैं यहाँ पर एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपकी ऑडियो में ऑडियो यानी कि आवाज कम आती है या इसको आप एम्पलीफाई करना चाहते हैं तो सिंपली कंट्रोल ए दबाइए, पूरी प्रोफाइल को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर दिया गया इफेक्ट, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर दिया गया एम्पलीफाई। तो यहाँ पर एम्पलीफाई इसे कर सकते हैं जितना भी आप करना चाहें, तो बहुत ज्यादा ऑडियो बढ़ जाएगी। मैं एक बार आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर अलाउ पर यहाँ पर क्लिक करना है, इसको यहाँ से बढ़ाना है या घटाना है जितना आप कर सकते हैं और यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर दीजिए। आप चाहें तो प्रीव्यू देख सकते हैं यहाँ पर, और अगर आप प्रीव्यू नहीं करना चाहते हैं तो इसको डायरेक्ट आप ओके कर दीजिए। जैसे ही आप ओके करेंगे तो ये आप देख सकते हैं जो प्रोफाइल थी ये बढ़ चुकी है ऑटोमेटिक। तो मैं इसको कंट्रोल जेड करके वापस कर देता हूँ जैसी थी वैसी ही। इसके अलावा इफेक्ट में जाके अगर आप चाहते हैं बेस ट्रेवल भी यहाँ से कम ज्यादा आप कर सकते हैं। तो हमारी ऑडियो यहाँ पर पूरी तरह से तैयार है। अब हमें करना क्या है, यहाँ पर फाइल में जाना है। फाइल में जाने के बाद यहाँ पर एक्सपर्ट ऑडियो पर क्लिक करना है। इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो हम इसे जहां भी सेव कराना चाहते हैं वहां पर हम इसे सेव करा लेंगे। तो यहाँ पर एक फाइल है, इसके अंदर मैं इसे सेव कराना चाहता हूँ, वेब फाइल है, तो ये यहाँ पर हम इसे सेव कर देंगे। और यहाँ पर कुछ ऑप्शन और खुल जाएंगे, जैसे कि आपने कभी म्यूजिक प्लेयर पे गाने सुने होंगे तो आर्टिस्ट का नाम आता है, ट्रैक टाइटल आता है, एल्बम का नाम आता है, ट्रैक नंबर आता है, वो सारी चीजें यहाँ पर आप भर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप और इसके बाद ऐड करके इसको ओके कर सकते हैं। तो ये मैं नहीं भरने वाला, इसको सिंपली ओके कर देता हूँ। अगर कोई कॉपीराइट गाना वगैरह बनाना है तो आप ये सब चीजें भरें, अन्यथा कोई जरूरत नहीं है। तो मैं इसको ओके कर देता हूँ। ओके करते ही ये मेरी फाइल वहां पर सेव हो चुकी है। तो सिंपली मुझे यहाँ से इसको क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद ये बोल रहा है कि इसको सेव करना है या नहीं करना है, तो मुझे नहीं करना है क्योंकि मैं पहले ही सेव कर चुका हूँ। ये फाइल यहाँ पर ऑडियो में आ चुकी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको वो ऑडियो सुना देता हूँ जो मेरी ओरिजिनल ऑडियो थी और उसके बाद जो मैंने ऑडेसिटी से ऐड किया। तो सबसे पहले इस ऑडियो पर क्लिक करेंगे और आपको एक सही डायरेक्शन दे सकूं जिससे आप अपने चैनल को ग्रो कर सके, अपनी वीडियो पे ज्यादा से ज्यादा व्यू ला सके या सब्सक्राइब ला सके। तैयार हो जाएंगे बेटे। तो इसके बाद मैं आपको दूसरी ऑडियो सुनाता हूं जो मैंने अभी अभी ऐड की है ऑडेसिटी से, और इसमें आप देखेंगे कोई नॉइस नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है, इसमें एकदम क्लियर ऑडियो हो चुकी है। तो चलिए प्ले कर लेते हैं।
और आपको एक सही डायरेक्शन दे सकूं, जिससे आप अपने चैनल को ग्रो कर सके, अपनी वीडियो पे ज्यादा से ज्यादा व्यू ला सके या सब्सक्राइब ला सके। तो आशा करता हूँ मेरा आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो जाते जाते एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग यूट्यूब स्मार्ट सपोर्ट।